बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए जबरदस्त और मज़ेदार किस्म की रेसिपी बिल्कुल जी आपको जैसे नज़र आ रहा है किचली गोश वाली किचली मोटे चावल चार सद्दा के मशहूर मोटे चावल जो खाने में बहुत ही लजीज होते हैं इन इसकी रेसिपी आज आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं बिल्कुल आसान तरीके से आज आपको हम समझाएँगे डेढ़ किलो की रेसिपी है डेढ़ किलो हम लेंगे पकाएँगे चावल और डेढ़ किलो हम इसमें डालेंगे गोश बीफ गोश विदाउट बोनलेस ये बोनलेस हम गोश्त शामिल करेंगे विदाउट बोन के यानी हड्डियों के बग़ैर इसमें ये गोश्त डाला जाता है बोनलेस गोश्त डाला जाता है तो चलिए शुरू करते हैं तो ये देखिए जनाब सबसे पहले हम इसका पकाएंगे गोश्त इसको बॉयल करेंगे अच्छे तरीके से तो डेढ़ किलो हम टोटल गोश्त लेंगे इस तरीके से बड़े बड़े पीस ये लंबे-लंबे दागों वाले हमने इसका गोश्त बनाना है ये आपको नज़र आ रहा है कि आपने गोश्त इस तरीके से काटना है बड़े बड़े पीसेज़ आपने करने साथ ही हम तीन अदद मीडियम साइज़ के तकरीबन तीन या चार अदद टमाटर लेंगे और दो अदद इस तरह छोटे प्याज लेंगे और दो टेबल स्पून हम लेंगे लहसुन का पेस्ट और साथ ही इसमें डालेंगे हम दो टेबल स्पून दो कने के चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे और तकरीबन ढाई लीटर हम इसमें पानी डालेंगे तो एक दफ़ा फिर बताता चलूं कि गोश की बोटी हमने लंबी लंबी लेनी है ताकि जो उसके जो हम तार बनाएंगे उसके जो रेशे बनाएंगे लंबे-लंबे उसके रेशे आने चाहिए तो इसको हम बंद करेंगे और इसको तकरीबन 40 मिनट तक हम पकाएंगे इस गोश को तो अभी हम रखेंगे इसे चूल्हे पे और 40 मिनट तक हम रखेंगे इस पर ताकि ये हमारा गोश्त अच्छे तरीके से गल जाए नरम हो जाए तो ये जनाब इसको 40 मिनट हो गए अब हम इसे निकालेंगे गोश को आलहदा करेंगे गोश के छोटे छोटे से रेशे बनाएंगे और यखनी को अलहैदा जिस बर्तन में हम चावल पकाने और उसी बर्तन में हमने यखनी डाल लिए तो या चम्मच की मदद से गोश बहुत ज़्यादा गर्म है इस टाइम तो या हाथों की मदद से आपने बिल्कुल बारीक बारीक से रेशे इसके बनाने लंबे लंबे ये इस तरीके से आपको नज़र आ रहा है इस किस्म के हमने रेशे बनाने लंबे लंबे, लंबे बारीक बारीक तो ये देखिए जनाब हमने ये इसके तकरीबन रेशे सबके बना लिए अगर थोड़े बहुत चम्मच से चम्मच की मदद से हमने ये रेशे बनाए थे अगर कुछ रह भी गए तो आपने हाथों की मदद से इसके बारीक बारीक रेशे बनाने तो ये हमने एक बर्तन पतीला इसमें हम चावल बनाएंगे जो बकाए की यखनी थी हमने ये डालिए और साथ ही इसके हम डालेंगे तकरीबन इतना पानी डालेंगे कि ये तकरीबन तकरीबन कोई सात लीटर तक पहुंच जाए सात लीटर तो एक किलो चावल के लिए हम तकरीबन तकरीबन साढ़े चार लीटर पानी की ज़रूरत हो अच्छा यहाँ पे हमने साबुत मूंग ये हमने भिगोना नहीं है सौख के नहीं रखना है इसे हमने डायरेक्ट धोना है और धोने के बाद ही हमने इसमें इस यखनी में इसमें ऐड इस करना है और अब हम इसे पकाएंगे तकरीबन 25 से 30 मिनट तक ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए तो ये आपको नज़र आ रहा है इसको पूरे तीस मिनट हो गए जो ये पट जाते तो उसका मतलब कि ये जो मूँग है साबुत ये पक जाते तो यहाँ पे हम डालेंगे नमक तो चार टेबल स्पून हम इसमें नमक डालेंगे इसमें नमक थोड़ा सा ज़्यादा डलता है क्योंकि चावल बहुत ज़्यादा पूलते बहुत ज़्यादा हो जाते तो नमक ज़्यादा डालेंगे तो चार टेबल स्पून नमक नमक आप बाद में भी चिक कर लीजिएगा और दो टेबल स्पून हम इसमें चिली फ्लेक्स यानी दलडा मिर्चे और एक टेबल स्पून भर के हम इसमें डालेंगे हल्दी यानी टर्मेरिक पाउडर और एक टेबल स्पून भर के हम इसमें गर्म मसाला ये शामिल करेंगे इन सब मसालों को उसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसके साथ हम टोटल इसमें आधा किलो घी डालेंगे टोटल आधा किलो घी डेढ़ किलो चावल के लिए साथ में उसमें 300 ग्राम मूंग था तो इसमें तीन हिस्सों में से एक हिस्सा यानी तकरीबन 200 ग्राम घी हमने अभी डाल लिया और 300 ग्राम घी बाद में गरम करके तड़का ऐसे देंगे और स्टेज इस पे इसके साथ जो हमने गोश के जो रेशे बनाए थे वो भी शामिल कर लेंगे डेढ़ किलो ये गोश्त था बोनलेस गोश्त हड्डियों के बग़ैर इस तरह लंबे लंबे टुकड़े हमने लिए थे ताकि जो इसके रेशे ये भी अच्छे लंबे लंबे रेशे बन जाए ताकि ये काने में जब आप खाएंगे ये मोटे चावल तो लंबे लंबे से गोश के रेशे इसके साथ बहुत ही मज़े के होते हैं तो ये देखिए जो इस स्टेज पे आप चेक कर लीजिएगा जो बड़ा वाला टुकड़ा या बड़ा वाला रेशा तो उसको भी आप बारीक बारीक कर लीजिएगा और इस स्टेज पे हम शामिल करेंगे डेढ़ किलो ये मोटे वाले चावल है तो इसको भी हमने पहले से सोखना बिल्कुल नहीं है बस आपने धोना है वाश करना है दो तीन दफ़ा और वाश करने के बाद आपने डायरेक्ट इसमें डालना है और थोड़ा सा हम इसे करेंगे मिक्स मिक्स करने के बाद इसे आपने डक के कवर करके रखना है 30 मिनट के लिए तकरीबन दरमिया से हल्की आंच के दरमियान तकरीबन 20 परसेंट आँच पर आपने इसे रखना है बाद में अगर इसमें पानी की कमी होगी तो कुछ एक लीटर आधा लीटर पानी आप डाल सकते हैं गर्म पानी तो इसको हम कवर करके रखेंगे तकरीबन 25 से 30 मिनट तो यहाँ पे माशाल्लाह 30 मिनट पूरे हो गए अब हम मज़ीद तकरीबन 30 मिनट कंटिन्यू चम्मच चलाकर इसे पकाएंगे मीडियम आंच पे तो अब हमने इसको दबाना भी है चम्मच मुसलसल चलाते रहना है पूरे 30 मिनट के लिए मज़ीद हमने इसमें चम्मच चलाते रहना है इस पर टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लगता है लेकिन जो इसका टेस्ट है इसका जो है, याद रखेंगे इस स्टेज पे हम इसमें डालेंगे अचार तकरीबन हमने डेढ़ सौ ग्राम या सौ ग्राम आपके पास हो तो अचार डाल लीजिएगा एक ज़बरदस्त और बेहतरीन टेस्ट के लिए अगर ना हो तो टोटल ऑप्शनल है ज़रूरत कोई नहीं है तो अब मुसलसल हमने चम्मच चलाते रहना है पूरे तीस मिनट बीच में आप खैर एक पाँच दस मिनट के लिए डके कवर करके रख सकते दोबारा से और उसके बाद आपने फिर से चम्मच चलाते रहना है तो यहाँ पे हमने मज़ीद दस मिनट के लिए के कवर करके रखा था और उसके बाद ही आपको जो इसकी लुक है ये दिखाता चले तो ये चावल माशाल्लाह से हमारे हो गए तैयार तो अब हम इसे उतारेंगे और इसके लिए घी गर्म करेंगे तड़का बनाएंगे तो चावलों को हमने उतार दिया जो 500 ग्राम में से 200 ग्राम घी हमने पहले डाला था और 300 ग्राम अब हम अच्छी तरह से खूब इसे गर्म करेंगे अच्छी तरह से पकाएंगे जब ये घी 10 मिनट मुकम्मल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो साथ में ये दो तीन टेबल स्पून बारीक कटे हुए प्याज डाले और प्याज जैसे ही गोल्डन होता है तो उसमें एक टीस्पून एक टीस्पून से थोड़ा सा कम हमने हल्दी डाली है और हल्दी डालने के फौरन बाद आपने चूल्हे को बंद कर लेना है और इसी घी को आपने उठाकर कर इसके ऊपर आपने रख देना है तो ये हम आप, आपको वीडियो में दिखाने के लिए जब आप इसके ऊपर घी डालें तो पाँच मिनट के लिए आपने इसे ढक के कवर करके रखना है ताकि इस घी के दम में ये अच्छी तरह से नरम हो जाए तो ये देखिए जनाब मशलुक हमारे चारसद्दा के मशहूर मोटे चावल की